दुख रहा है क्या आयुष? अब मैं आऊँ क्या उधर आऊँ? आयुष दुख रहा है क्या? नहीं। सच में नहीं दुख रहा है? नहीं दुखेगा। सांस ले, छोड़। सांस लेना, छोड़ना। सांस लेना, इसमें नहीं आया। जिसमें रिलीज होगा ये तभी होगा। पेट ऊपर करो। मुड़ जाएगा वो। नहीं रुकेगा उसको। नहीं कर कहाँ में जाएगी इसे? सांस लेना, छोड़ना। खाया उसको निकल जाएगा। कॉन्स्टिपेशन का अच्छा इसलिए किया है। ये जितनी भी टेक्निक है ये कुछ चीज़ें हैं बॉडी की, इसके लिए हम लोग करते हैं। सांस लेना, थोड़ा सा आगे। सांस लेना, और इसमें तो मैं हम उसको आपको कट करना पड़ेगा। हाँ, छोड़ दे। जाओ, छोड़ो। सांस लेना, छोड़ना। सांस ले, छोड़। सांस लो, छोड़ो। और बंदा 1 महीने में अगर 1 महीने भी अगर नीडल्स लगेगा ना, को एक्यूपंक्चर करेगा तो बॉडी देखने में इतनी एनर्जी बनेगी ना। सांस लेना, क्या छोड़ो। एनर्जी बनेगा? हाँ, एथलेटिक्स करते क्या फॉरन करते। हाँ, क्या बोल रहे? बोले मुझे 2 दिन लगा, तीसरे दिन सा ही नहीं। क्या हो? महीने भर को लगा। सांस लो, छोड़ो। ऐसा कमजोर नहीं। हाँ बस बस वो दिख रहा है शरीर देखो तो। सांस ले, छोड़ना। सांस लेना, छोड़ना। सांस लेना, छोड़ना। थोड़ा सा आगे थोड़ा जल्दी बोलते हैं। सांस लेना, फिर वैसे सांस ले, सीधा सांस ले,
ले छोड़ सांस लेना छोड़ना सांस लेना छोड़ना हाँ फोटो इथून काढायचं का हां फोटो काढायचं तुला लावायचं हां लावली ना सांस लेना छोड़ना और पीछे बढ़ना सांस लो छोड़ सांस लो छोड़ छोड़ कैसा लगा सीधा सोना तो थोड़ा सा हम लोग एक पॉइंट्स पकड़ के ना हम लोग तो उसको और भी करेंगे जब बोलेंगे तभी लूज नहीं पकड़ना टाइट पकड़ना सांस लेना छोड़ना ये पकड़ के रखना टाइट बस नहीं ठीक है याला पकड़ याला करना सांस लेना छोड़ना थोड़ा थोड़ा नीचे हो जाए अच्छा ठीक है रिलीज कर बस थोड़ा पीछे जाओ और नीचे बस बस सांस लेना छोड़ दिया थोड़ा टाइट पकड़ना टाइट पकड़ना अब दबा हाथ को ऊपर सामने देखने की कोशिश करो सांस लेना सांस लेना हाँ ऐसा फोटो देंगे सांस लेना छोड़ना मला कानाची हाड मोडते सांस हाँ कानाची हाड मला पण याच्यात मोडते. हाँ वो टिक्की पड़ के आता है ना सांस लेना बाल का छोड़ना बाल का पड़ के आता है पड के दिखायचं एक कान का जब फोटो कोई वायरल आएगा ना इंसान तो उसका बॉडी में अगर उससे रिलीज नहीं होगा आप फोड़ोगे ना तो कभी कभी सुना अगर उसके ऊपर एक महीना गैप करोगे ना तो बहरा बंदा सुनने लग जाएगा इसलिए कोई पता नहीं ना ये सुनी किसी ने बहिरी भी अंधी भी नहीं बैरी का मतलब मालूम भी है नहीं मैं तो आज पैदा हुई हूँ तो आज पहले भी तो बोल रही है ना नहीं बोल रही तो चल कैसे रही है असं चांगलं आहे. सामने देखो
सांस लेना, नीचे पकड़ के रखना। सांस लेना, पैर को उधर रखना, सिर्फ तुझे मेरे ऊपर लोड दे देना, मेरे ऊपर लोड दे, बस। सांस लेना, छोड़ना, चल बेटा कर रहा है कोई पेन हो रहा है अभी कुछ भी? क्या क्या पेन होता है इससे पहले?